अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं चिकन कॉर्न सूप। जिसके लिए हम चीज़ें लेंगे, यखनी लेंगे हम 1.5 लीटर, जो आप इस क्लिप में देख सकते हैं हमने किस तरह तैयार किया यखनी को। देशकी में हमने 1.5 लीटर पानी लिया। ½ kg हम चिकन डाल देंगे। 4 जवे लहसुन के डालेंगे। 1 टीस्पून नमक डाल देंगे। ये लीजिए, तैयार है हमारी यखनी। चिकन के हमने रेशे कर लिए। 1 कप हमारा चिकन है जिसके हमने रेशे किए हैं। ½ कप हमारा कॉर्न है। 2 टेबलस्पून हमारा कॉर्नफ्लोर है। 1 टीस्पून ब्लैक पेपर। अंडे की सफ़ेदियाँ हैं 2 अदद। नमक लेंगे ½ टीस्पून। लहसुन लेंगे चॉप किया हुआ 1 टीस्पून। ऑयल लेंगे 2 टेबलस्पून। सोया सॉस लेंगे 2 टेबलस्पून। सिरका लेंगे 2 टेबलस्पून। अब एक देचकी लेंगे, उसमें ऑयल डालेंगे। लहसुन डाल देंगे चॉप किया हुआ। लहसुन को हम करकराएंगे। लहसुन करकरा हो चुका है। अब इसमें यखनी डाल देंगे। और चिकन बॉईल किया हुआ जिसके हम रेशे किए हैं वो डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। अब कॉर्न लेंगे, इसे हम चॉप करेंगे। कटिंग बोर्ड पे इसे चॉप कर लें। चॉप हो चुके हैं अच्छे से और इसे देचकी में डाल देंगे। अब इसमें नमक डालेंगे। अब कॉर्नफ्लोर को हमने पानी में डाल के हल कर लिया और इसमें डाल दिया सूप में। आहिस्ता आहिस्ता करके डालते जाएंगे और सूप हमारा गाढ़ा होता जाएगा। अगर आपको ज़्यादा थिक पसंद है तो आप ज़्यादा भी कॉर्नफ्लोर इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मुझे ज़्यादा थिक नहीं पसंद, इसलिए मैं 2 टेबलस्पून डाल रही हूँ। अब ब्लैक पेपर डालेंगे 1 टीस्पून। साथ से हिलाते जाएंगे। सोया सॉस डाल देंगे। चम्मच को हिलाते जाने हैं आपने। सिरका डाल देंगे। अंडों की सफ़ेदियाँ डाल देंगे हम और इसे चम्मच को हिलाते जाएंगे। थोड़ा थोड़ा करके आहिस्ता आहिस्ता करके डालते जाएंगे सफ़ेदियों को। ये देखिए कितनी अच्छी शक्ल आ गई है सूप की हमारी। अब ये तैयार है। अब इसे डिश आउट कर लेंगे हम। ये लीजिए, तैयार है हमारा चिकन कॉर्न सूप। आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अल्लाह हाफिज़। अगर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस बटन पर क्लिक करके हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं।